ம், உங்களுக்கு என்ன ரொம்ப பிடிக்கும்? எனக்கு தெரியும் பறவைகளையும் மிருகங்களையும் ரொம்ப பிடிக்கும்னு. சரி சரி, நான் உங்களை பறவைகள் பார்க்குக்கு கூட்டிட்டு போறேன், சரியா? அங்க நீங்க நிறைய நிறைய மயில் பார்க்கலாம், நிறைய கிளிகளை பார்க்கலாம், ஏராளமான பறவைகள், சரியா? பறவைகள் சரணாலயத்தில் पक्षी संग्रहालय में अनेक प्रकार के जीवित पक्षी रखे जाते हैं। आप अपने परिवार के साथ पक्षी संग्रहालय जाकर उन्हें देखकर आनंद ले सकते हैं। तोते। तोता हरे रंग का पक्षी होता है। उसकी चोंच लाल होती है। तोता आपने सिखाए हुए बहुत सारे शब्द दोहरा सकता है। तोता फल या सब्जियां खाता है। मोर। मोर हमारे भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। मोर दिखने में बहुत सुंदर होता है और उसे लंबी पूंछ होती है। उसकी पूंछ में बहुत सारे रंग बिरंगी पंख जुड़े होते हैं। कबूतर। घरों, किलों या अनेक बड़ी जगहों पर कोने में कबूतर रहते हैं। कबूतर हमेशा झुंड में रहते हैं। कौवा। चमकीले काले रंग के इस पक्षी को आप शहर या गांव कहीं भी देख सकते हैं। वो बची खुची फेंकी हुई चीजें खाकर जीता है। बतख। बतख पक्षी के पैर एक बहुत पतली त्वचा से जुड़े हुए होते हैं। पानी में तैरते समय इससे आसानी होती है। ये पानी में रहने वाला पक्षी है। कई बार ये जमीन पर भी रहता है। मछलियां और छोटे कीड़े इसका मनपसंद भोजन है। किंगफिशर। ये एक रंग बिरंगी छोटा सा पक्षी है जिसे किंगफिशर कहते हैं। इसकी चोंच लंबी होती है। ये पानी के अंदर जाकर मछलियां पकड़ता है। सुतहर। सुतहर पक्षी की चोंच और नाखून बहुत ही तेज होते हैं। ये पेड़ को आसानी से पकड़ लेता है। गहरे रंग का ये पक्षी अपनी शक्तिशाली चोंच से पेड़ में छेद करके उसमें छिपे हुए कीड़े खाता है। चिड़िया। छोटी सी प्यारी सी चिड़िया एक रंग बिरंगी या चॉकलेटी रंग का पक्षी है। ये पक्षी शहर में देखा जा सकता है। ये अनाज के दाने या छोटे छोटे कीड़े खाकर जीता है। बगुला। बगुले की चोंच बहुत लंबी होती है। उसके पैर भी लंबे होते हैं। मछली बगुले का मनपसंद भोजन है। हंस। बतख जाति का ये पक्षी बहुत ही सुंदर दिखता है। ये हमेशा पानी के आसपास देखा जाता है। सफेद रंग के इस पक्षी की गर्दन बहुत कमनीय होती है। इसके पैर भी त्वचा से जुड़े होते हैं। सामान्यतः इसे राजहंस कहते हैं।